लिए बोर्ड आइकॉन मैंने स्टार्ट कर दिया है। और इसमें जो मेरे लिए पहले प्रॉब्लम आई थी वो थी इसकी केम शाफ्ट के अंदर प्रॉब्लम, और इसके लिफ्टर जो इसके रॉकर होते हैं, रॉकर आर्म होती है फ्रेंड्स, उसकी प्रॉब्लम थी। इसके जो लिफ्टर होते हैं, जो कैप्सूल होते हैं, जो टैप्टो को कंट्रोल करते हैं, जो टैप्टो को सेट करके चलाते हैं गाड़ी की साउंड के लिए होते हैं, और उनमें प्रॉब्लम थी। वो मैंने 2 चेंज करे हैं। आपको मैंने पहली वीडियो रील में दिखाई है फ्रेंड्स। चेंज करते समय हमने आपको दिखाई है कि कैसे क्या सिस्टम ख़राब था, और उसकी केम शाफ्ट ख़राब थी। और फ्रेंड्स हमने केम शाफ्ट चेंज की इसकी, और 2 लिफ्टर चेंज किए, और हमारी गाड़ी की साउंड अब ओके हो चुकी है फ्रेंड्स। बाकी अभी मैंने खोल रखा है ये इसका टर्बो से, यहाँ पे एयर मैनिफोल्ड का पाइप कसेंगे, एयर फिल्टर कसेंगे, ये सारी फिटिंग लगाने के बाद कवर लगाने के बाद में गाड़ी हमारी और समूथ रहेगी फ्रेंड। गाड़ी हमारी ओके हो चुकी है। जो मेन प्रॉब्लम थी मेरे लिए वो उसमें सॉल्व हो चुकी है। तो हमने डायग्नोज किया था, तो हमारे को इसमें 2 प्रॉब्लम मिली थी। एक तो इसकी केम में प्रॉब्लम थी, केम शाफ्ट चेंज की हमने, और दूसरी जो थी लिफ्टर चेंज किए इसके, टैप्ट लिफ्टर 2 फ्रेंड्स।